1947 में इंडियन ओशन के एक कोने में से एक बहुत ही ज़्यादा खौफनाक सिग्नल ब्रॉडकास्ट होता है और ये सिग्नल इंडिया, अमेरिका, चाइना और भी देश सुन के बहुत ही ज़्यादा शॉक में आ जाते हैं, क्योंकि ये सिग्नल तब भेजा जाता है जब कोई बहुत ही ज़्यादा बड़ी मुसीबत में हो। और ये सिग्नल सुनने के बाद सब लोग यही सोच रहे थे कि आखिरकार वहाँ पे हुआ क्या है। और ये सिग्नल अटलांटिक पैसिफिक में घूमने वाली सारी शिपों के कैप्टन को भी मिल गया था और वो लोग भी ये सिग्नल सुन के बहुत ही ज़्यादा शॉक में थे। लेकिन कोई भी शिप के कैप्टन की ये हिम्मत नहीं हो रही थी कि वो लोग वहाँ पे जाके देखें कि आखिरकार वहाँ पे ऐसा तो क्या हुआ है। और जैसे ही कुछ घंटे निकल जाते हैं वैसे ही उसी जगह से और एक मैसेज आता है और वो मैसेज लास्ट मैसेज था और वो ये था।